अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज़ आदिल फ्रॉम choiceautos.pk। हमेशा की तरह एक न्यू प्रोडक्ट लेके आए हैं अपने कस्टमर्स के लिए। बाइक के लिए 2 वे सिक्योरिटी अलार्म सिस्टम है जिसे आप किसी भी बाइक पे इजीली इंस्टॉल कर सकते हैं। वाइब्रेशन रिमोट के साथ है। जैसे ही आपकी बाइक सिक्योरिटी रीज़न की वजह से बाहर उसका अलार्म सिस्टम ऑन होगा तो ये पॉकेट में आपका रिमोट वाइब्रेट करेगा और साथ इसमें भी बजर सिस्टम ऑन हो जाएगा। सेल ऑपरेटेड है ये, जैसा कि आप देख सकते हैं। 2 रिमोट्स के साथ है। काफ़ी लॉन्ग डिस्टेंस रेंज है इसकी। मोबिलाइजेशन सिस्टम के साथ है। जब तक ये रिमोट आपकी बाइक के पास ही जाएगा तब तक आपकी बाइक जो है कि स्टार्ट नहीं होगी। सेकंड, इसका रिमोट सिंपल है। इसमें लॉक, अनलॉक एंड सेल्फ स्टार्ट का सिस्टम है। बिल्ट इन क्वालिटी बहुत ज़बरदस्त है। ऑर्डर प्लेस करने के लिए आप ऊपर दिए हुए नंबर पर कॉल, मैसेज या व्हाट्सएप कर सकते हैं। हमारी आउटलेट choiceautos.pk विजिट कर सकते हैं। choiceautos.pk हमारी वेबसाइट विजिट कर सकते हैं। थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।